हेलो दोस्तों, आज फिर से हम आ गए एक न्यू वीडियो में। और आज हम आप लोगों को एक यूनिक चीज़ दिखाएंगे। ये अजूबा समझिए इसको। और ये इंडिया में मैं देख लिया, आज पहली बार देखा हूँ इस गाड़ी को। ये बहुत सारा एंगल में टेढ़ा होकर काम कर सकती है ये गाड़ी। देखिए अभी ऊपर जो चढ़ा है वो 30 फीट ऊपर चढ़ा है। और चलिए इसका वीडियो मैं दिखाता हूँ जो ये काम करता है। ओके।